हेलो सभी बहन भैया को हमारा राधे राधे। आज आपको बहुत ही एक अद्भुत दवा बताने जा रहे हैं। ये दवा गारंटी है। ये है काली खांसी की दवा। जिन लोगों को लगातार खांसी होती है 1-1 महीने और कफ आता है, बहुत ज़्यादा बलगम बनता है और सांस फूलने लगती है, उनके लिए दवा है। देखिए पेड़ है, अच्छे से पहचान लीजिए। अर्जुन का पेड़ है, अर्जुन का पेड़। इस पर फल ना इस तरीके के आते हैं। ये काफ़ी लंबा, जामुन जितना लंबा हो जाता है। देखिए ये इसके फल है। देखो अच्छे से पहचान लेना इस फल को। देखिए किसी को खांसी होती है, जो कुकुर खांसी बोलते हैं उसे, जो 1-1 महीना 2-2 महीना तक होती रहती है और बलगम आता है बहुत ज़्यादा, तो इसकी जो छाल है पेड़ की, देखो ये पतली पतली जो छाल है, इसे छील लो और इसे गर्म पानी में खूब उबालें और उसमें थोड़ा तेज पत्ता और 2-4 काली मिर्च, 2-3 लौंग और नमक, ये सब चीज़ें डाल के उसमें खूब अच्छे से उबालें। जैसे 1 लोटा पानी हो, जलते जलते जब आधा गिलास रह जाए और छान के गुनगुना पी लें। ऐसा सोते समय करना है, गुनगुना करके ही पीना है, कम से कम 1 हफ्ता। जो काली खांसी है, ये बलगम आती है, दूर हो जाती है 100% और शरीर में एक नई ताकत आती है, शरीर में एक नया जोश उत्पन्न होता है। जैसे जिन लोगों के अंदर थकावट सी बनी रहती है, काम करें या ना करें उनके अंदर थकावट रहती है और अंदर बेचैनी रहती है, चिड़चिड़ा मन रहता है, ये बहुत अच्छी दवा है। किसी किसी को भारीपन हो जाता है, मन भारी भारी रहता है, दिमाग भारी भारी रहता है, ठका ठका सा। ये अर्जुन का पेड़ है, बहुत लंबा हो जाता है, जामुन जितना। पापा ने कटवा दिया था तो इतना सा रह गया। आप लोग अच्छे से पहचान लीजिए इस पेड़ को। बहुत ही बढ़िया दवाई है, गारंटी की। वैसे तो ये बीच में आ जाता है बार बार ये पौधा, लेकिन हमारे पापा कटवाने नहीं देते हैं क्योंकि इसे हम लोग दवा में यूज़ करते हैं बहुत ज़्यादा। कभी खांसी आंसी होने लगती है तो उसमें यूज करते हैं, बहुत काम आता है, गारंटी की दवा है। अंग्रेज़ी दवा हमारे घर में बहुत कम ही यूज होती है। अच्छे से पहचान लो और इसे ट्राई ज़रूर करना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि लोगों तक मदद पहुँचे और वो भी इसका लाभ उठा सकें। धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगली नई वीडियो में।